हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। और जैसा कि टाइटल और थंबनेल में आपने देख लिया होगा, आज हम बात करने वाले हैं ओरिएंट की एक नई स्मार्ट सीलिंग फैन के बारे में, जो कि लॉन्च हो चुकी है इंडिया में और वो सपोर्ट करती है गूगल असिस्टेंट और अमेजॉन एलेक्सा के कमांड्स को और उन्हें फॉलो भी करती है। तो आज हम इसी के बारे में अपने वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए अपने वीडियो को ना टाइम वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल टेक कुमार प्ले को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी लेटेस्ट टेक की न्यूज़ मैं हर दिन लाते रहता हूँ। और बगल में नोटिफिकेशन बेल क्लिक कर लीजिए ताकि आपको हमारे वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहे। और मुझे फेसबुक पे फॉलो कर लीजिए, डायरेक्टली सर्च करिए फेसबुक पे टेक कुमार प्ले, नहीं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में ही दिया हुआ है, वहां से भी आप जा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, जैसा कि मैंने वीडियो के शुरू में बताया, आज हम बात करने वाले हैं ओरिएंट इलेक्ट्रिक की एक नई स्मार्ट फैन के बारे में, जो कि वेडनेसडे को लॉन्च हो चुकी है और बहुत ही अच्छी स्मार्ट सीलिंग फैन है, जो कि सपोर्ट करती है गूगल असिस्टेंट और अमेजॉन एलेक्सा के कमांड्स को। जो भी आप कमांड गूगल असिस्टेंट को बोलेंगे या अमेजॉन एलेक्सा को बोलेंगे, वो ये फैन फॉलो करेगी। और ये फैन लॉन्च हुई है इंडिया में ₹7,790 में। और आगे हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। ये फैन आप कंट्रोल कर सकते हैं एक डेडिकेटेड एप्लीकेशन के थ्रू। ये जो एप्लीकेशन है वो आपके एंड्रॉयड और आईफोन iOS ऑपरेटिंग सिस्टम पे अवेलेबल है, उनके प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, वहां से आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं और इस फैन को उससे कनेक्ट करके उसके बाद इस फैन को आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो आगे हम बात कर लेते हैं। जैसे कि मैंने बताया, ये जो ओरिएंट का नया स्मार्ट फैन है, ये इसको आप गूगल असिस्टेंट और अमेजॉन एलेक्सा से भी आप कंट्रोल कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा कंट्रोल ये देती है। एक्सपर्ट्स के द्वारा बोला गया है कि अमेजॉन एलेक्सा और गूगल असिस्टेंट के थ्रू भी ये बहुत अच्छा सपोर्ट करती है और वॉइस कमांड्स बहुत अच्छे तरीके से सुनती है। तो ये वॉइस कमांड्स कैसे सुनती है? ये वॉइस कमांड्स इस फैन में स्मार्ट स्पीकर्स दिया गया है, जिनके थ्रू ये वॉइस कमांड को सुनती है और रिकॉग्नाइज कर लेती है और उस हिसाब से जो कमांड दिया जाता है वो फैन एडजस्ट कर लेती है। एक और ख़ास बात और इंटरेस्टिंग बात है इस फैन में, ये इन्वर्टर मोटर फैन भी है और बहुत ही कम इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करती है। 45 वॉट्स का इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करती है और इन्वर्टर मोटर फैन है, जो जिससे कि ये फैन अपने आपके इन्वर्टर पे लोड नहीं लेगा। जो घर में आपने इन्वर्टर लगाया है, इस फैन में खुद का एक इन्वर्टर है और बहुत ही अच्छी फैन है। अगर आपको फैन अच्छी लगी तो आप ले सकते हैं, लेकिन ये अफोर्डेबल नहीं है। मिडिल क्लास लोगों और लोअर जो कम पैसा कमाते हैं उन लोगों के लिए ये फैन अफोर्डेबल नहीं है। बहुत ही ज़्यादा प्राइस है इसका। इसका प्राइस और थोड़ा कम रहता तो बहुत सारे लोग इसे ज़रूर पसंद करते, लेकिन अभी भी इसे लोग बहुत ही ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, क्योंकि ये इलेक्ट्रिसिटी बहुत ही कम कंज्यूम करती है और गूगल के वॉइस कमांड और अमेजॉन एलेक्सा के वॉइस कमांड्स को फॉलो करती है, जिससे कि लोगों को बहुत ही अच्छा और आरामदायक फ़ैन मिलेगा, जिसको कि वो अपने फ़ोन से भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी फ़ैन है। अगर आपको फ़ैन अच्छी लगी तो ज़रूर से ज़रूर इसे खरीद लीजिए। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बगल में नोटिफिकेशन बेल क्लिक कर लीजिए, ताकि आपको हमारे वीडियोज़ के लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहे। और मुझे फेसबुक पे फॉलो कर लीजिए, डायरेक्टली सर्च करिए टेक कुमार प्ले, नहीं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से भी आप जा सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।